शहरों के कोलाहल से दूर हर पत्ता मौन में बोलता है। वहाँ कुछ आत्माएं भी जंगलों में संवाद करती प्रतीत होती हैं। एक ऐसा ही दृश्य देखने को मिला जहाँ मुनिश्री पूज्य सागर जी महाराज एक विशाल वृक्ष के अंदर ध्यान साधना करते हुए नजर आए। ये केवल साधना ही नहीं थी, ये आत्मा और प्रकृति के बीच संवाद चल रहा था। पूज्य मुनिराज का ये मौन ध्यान हम सबके लिए एक संदेश है। यदि जीवन में शांति चाहिए तो बाहर नहीं, भीतर झांकना होगा। धन्य है दिगंबर मुनि की साधना। जय हो जैन धर्म की।